इससे थोड़ा बड़े में डालो। हाँ इसमें डालो, क्योंकि माल कट गया ना तुम्हारा उसमें। हमारा नुकसान नहीं है, ये गलत डाल दिया। ये इसे छुड़ाना पड़ेगा सरकार। अब इसके बगल में डालना ये वाला तार, ये पतला है ना। हाँ ये हाथ नहीं लेने की मशीन, टेंशन मत लो।